तो मुन्ना और मुन्ना की माँ घूमने के लिए समुद्र वाले जहाज में जाते हैं। दोनों आराम से जा रहे होते हैं, तभी समुद्र में बाढ़ आ जाती है और मुन्ना जहाज से नीचे गिर जाता है। मुन्ना की माँ बहुत परेशान थी, वो बहुत ज़ोर ज़ोर से रोती है। मुन्ना बहता हुआ दूसरे किनारे पहुंच जाता है। मुन्ना बहुत रो रहा था, उसे भूख लगी थी तो वह वहां से केला तोड़कर खा लेता है और रात होने पर आग जलाकर वहां बैठ जाता है। तभी अचानक से एक बड़ा भालू वहां आ जाता है। मुन्ना डर की वजह से भागता है और भागते भागते दोबारा उसी समुद्र में कूद जाता है। तभी मुन्ना के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले अगर आप अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तभी एक जलपरी मुन्ना को गोद में उठाकर उसी दूसरे किनारे पर छोड़ देती है। मुन्ना अपनी माँ को देखकर बहुत खुश होता है और दोनों आपस में